पद पंकज बंदन सिमरो अंगद दोख निकंदन अमरदास गुर हृदय ध्यामो गुर हृदय ध्यावो श्री गुरु रामदास गुण गावो श्री अर्जन बिघ्नन के नाशक बिघ्नन के नाशक श्री हर गोबिंद शुभ सुमत प्रकाशक श्री हर राय नमो कर जोरी नमो कर जोरी गुरु हर कृष्ण मनाए बहोरी गुरु तेग बहादुर परम कृपाला परम कृपाला श्री गुरु गोविंद सिंह विशाला धरों धरा पर पुन पुन शीसा वाहिगुरु पुन पुन शीसा बंदों बार बार जगदीशा जिसमह अमृत ज्ञान है माणक भगत बैराग श्री गुरु ग्रंथ साहिब उदद बंदों कर अनुराग एकंकारा सतगुरु तेह प्रसाद सच होए वाहे गुरु जी की फतेह बिघ्न विनाशन सोए दोहरा श्री गुरु हर गोबिंद जी कीनो सोच शनान पहुँचे बुढ़न शाह टिग भगत आपनो जान श्री गुरु हर गोबिंद जी सतगुरु गरीब नवाज सच्चे पातशाह दीन दुनिया दे मालक चबर छत्र तख्त दे मालक समर्थ गुरु परतख गुरु दीन दयाल कृपाल अंतर्यामी पूर्ण पार ब्रह्म परमेश्वर वाहेगुरु अकाल पुरख दीदा सरगुण सबरूप दासां गरीबां सिखां सेवकां साढ़े सबना दी इज्जत रखण वाले पत रखण वाले दया करन वाले रहमतां करन वाले बख्शिशां करन वाले हाजरा हजूर जहरा जहूर सर्ब कला भरपूर अंतर्यामी सुख निदान धन धन सच्चे पातशाह गरीब नवाज सतगुरु जी धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज बड़े ही प्यार दे नाल सारियां संगतां दोवें हथ जोड़ के गज के कहो जी धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज सतगुरु जी की पवित्र पावन हाजरी दे विच सुभाएमान संगत जी प्यार नाल दोवें हथ जोड़ के गज के सारी संगत फतेह बुलाओ जी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह आ
आप जी लड़ीवार कथा छेवें पातशाह दलां नूं भंजण वाले समर्थ गुरु सोडी सुल्तान धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहब सच्चे पातशाह महाराज जी की सरवण कर रहे हो। सारी संगत प्यार नाल दोवें हाथ जोड़ गज के फतेह कहो, गज के आखो जी धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहब जी महाराज, धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज, धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज, धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज। सतगुरु गुरु हरगोबिंद साहिब जी करतारपुर साहिब का चौथा वड्डा जंग जित के गरीब महाराज गरीब नवाज जी श्री कीरतपुर साहिब जी की धरती वल नूं जा रहे हैं। ਉਹ ਪ੍ਰਸੰਗ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਮਹਾਰਾਜ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਦੀਵਾਨ ਸਜਵਾਇਆ। ਹਜ਼ੂਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਆਪ ਵੀ ਕੀਰਤਨ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬੜੇ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਨੇ ਜੰਗ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਵੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀਰਤਨ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਸੰਗਤ ਜੀ, ਮਾਹੌਲ ਕੈਸਾ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਸਿੱਖ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਲੜ ਨਾ ਛੱਡੇ। ਜੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਲੜ ਛੱਡ ਦੇਗਾ ਤਾਂ ਹਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਗੋਂ ਹੀ ਨੀਅਤ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪੱਲਾ ਪਕੜ ਕੇ ਰੱਖੇਗਾ ਤਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਜੀਵ ਦਾ ਬਹੁਤ ਭਲਾ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਭਲਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਸੁਰਤ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਬਾਣੀ ਆਪ ਆਈ ਹੈ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਣੀ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ, ਤੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਆਈ ਤਿੰਨ ਸਗਲੀ ਚਿੰਤ ਮਿਟਾਈ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਬਾਣੀ ਫਿਰ ਧੁਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੁਰਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖ ਦੀ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੰਗ ਦੌਰਾਨ ਵੀ ਥੱਕੇ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੀਰਤਨ ਦਾ ਦੀਵਾਨ ਸਜਵਾਇਆ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਹੌਲ ਹੋਵੇ, ਪਰਿਸਥਿਤੀ ਹੋਵੇ, ਚੇਤਾ ਰੱਖਿਓ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਲੜ ਫੜਦੇ ਹੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਫ਼ਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਲਾਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਰ ਵੀ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਆ ਕਰੋ ਵੀ 10 ਮਿੰਟ ਲਈ ਹੁਣ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਾਵੀਂ, ਸੋਦਰ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਸਵੇਰੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਬੇਸ਼ੱਕ ਵੀ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਅੱਧਾ ਪੌਣਾ ਘੰਟਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ 5 ਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਾਣੀ ਦਾ ਲੜ ਸਿੱਖ ਫੜਦਾ ਤੇ ਤਨ ਮਨ ਦੋਵੇਂ ਅਰੋਗ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਰ ਇਸਨਾਨ ਸਿਮਰ ਪ੍ਰਭ ਆਪਣਾ ਤਨ ਮਨ ਭਏ ਅਰੋਗਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਵਧੇ ਆ। ਕੱਲ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਆ। 400 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਤੇ ਉਮਰ ਹੈ। ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ 500 ਸਾਲ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਸਾਈ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਉਮਰ। ਮਹਾਰਾਜ ਆਪਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਸਿੱਧਾ ਸਾਈ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ। ਸਾਈ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ, ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਸਨ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਇੱਛਾ ਰੱਖੀ ਸੀ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਆਪ ਸਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਨੇਤਰ ਬੰਦ ਨੇ ਤੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਗਏ ਤੇ ਚੌਂਕੜਾ ਮਾਰ ਲਿਆ। ਜਦੋਂ ਚੌਂਕੜਾ ਮਾਰ ਲਿਆ, ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਇਹ ਤਾਂ ਸਮਾਧੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੈ। ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਮਹਾਰਾਜ ਮੁੱਖੋਂ ਬਚਨ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਸਾਈਂ ਜੀ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ, ਨੇਤਰ ਖੋਲੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ
मैं हर गोबिंद तुहाडे सामने आके बैठा हाँ। सात संगत जी जदों ये बचन सुने ना साईं बुढ़न शाह जी ने नेत्र खोले ते सतगुरु जी दे दर्शन कीते जी आखो वाहेगुरु वाहेगुरु सतगुरु जी दे दीदार प्राप्त कीते दर्शन करके बहुत ज्यादा खुश होए है ते हजूर महाराज जी दे दर्शन करके नेत्रां च जल आ गया महाराज जी दे चरणां ते सिर रखिया सतगुरु जी नूं बेनती कीती महाराज आप जी ने बड़ा ही भला कीता महाराज आप मैनूं दर्शन देण वास्ते इस जगह आए मेरे पाप कट्टण वास्ते इस जगह आए सतगुरु जी आप जी का बड़ा ही धन्नवाद है बड़ा ही शुकराना है महाराज सच्चे पातशाह ने साईं बुढ़न शाह जी दे नाल होर भी बचन किते महाराज कहन लगे साईं जी बाबा गुरदित्ता जी तुहाडे कोल रहणगे कल नूं असीं आवांगे बाबा गुरदित्ता जी कोल बैठे है गुरु हरगोबिंद साहब आप कीरतपुर साहब नगरी दे विच चले गए है 13 पैरां बाद गरीब नवाज महाराज ने जंग दा कमर कसा खोलिया इशनान पान कीता ते इशनान करन तो पहला जदों जखम गिणे ना शरीर ते कल तुसी सुनिया सी गुरु हरगोबिंद साहब जी दे शरीर दे उत्ते 72 जखम सन साध संगत जी सारे सिख वेख के हैरान सन पर महाराज ने किसी नूं पता नहीं लगन दिता साध संगत जी कादी उत्थे दर्द है जिथे पूरे गुरु साहब जी का बचन आ गया साध संगत जी उत्थे कादी पीड़ा कादी दर्द किस चीज का रोग वह तो है ही निरा ब्रह्म हन वह तो है ही केवल परमेश्वर का रूप हन सो महाराज गुरु हरगोबिंद साहब जी ने कमर कसा खोलिया उधर रात पई हुई है बाबा गुरदित्ता जी दे नाल साईं बुढ़न शाह जी बचन करते हैं कहिंदे आ बाबा गुरदित्ता जी नूं जदों तुसी शरीर त्यागोगे ना ते साडे सामने ही आ जायो कहिंदे शरीर त्यागण लग्या वेखो अजे कोई कारण भी नहीं बनिया शरीर त्यागण दा हाँ जी अजे कोई कारण नहीं बनिया शरीर त्यागण दा पर फिर भी पहला ही बाबा जी बाबा बुढ़न शाह जी बाबा गुरदित्ता साहब जी नूं बचन कर रहे हैं इथों पता लगता है रब दे प्यारियां नूं समय दी खेड दा पहला ही पता हुंदा है सारी खेड दा उन्हां नूं पता हुंदा है हुण आपां अगों कथा सुणीए प्यार दे नाल गज के सारी संगत आखो धन धन श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज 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 सब संगत गज के आखो जी सतनाम गज के आखो सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी दोहरा श्री गुरु हर गोबिंद जी की नो सोच शनान अमृत वेला होया रात सारिया संगतां ने सतगुरु जी ने आराम कीता अमृत वेले गुरु हरगोबिंद साहब सच्चे पातशाह महाराज जी ने इशनान कीता पहुंचे बुढ़न शाह टिग भगत आपनो जान अपना प्यारा जान के महाराज ने वेख्या बुढ़न शाह साडा प्यारा है कल भी एक बेनती कीती है जाति मलक जी ब्राह्मण ने वह भी महाराज दे सिख ने ते बुढ़न शाह जी मुसलमान ने ते वह भी महाराज दे सिख ने क्योंकि जदों जंग की कथा सुनीए ना तो उहदे विच एक शब्द बार बार आउंदा है भी तुरकां दा संघार कीता तुरकां दा संघार कीता ते साईं बुढ़न शाह भी तां तुरकी ने गल हिंदू या तुरक दी नहीं है गल अंदर दी नेकी दी है गल वाहिगुरु नाल किन्ना कोई जुड़िया होया उहदी है महाराज सच्चे पातशाह जी ने साईं बुढ़न शाह नूं अपना जाणिया महाराज नूं पता है भी साईं बुढ़न शाह जी साडे भगत हन चौपाई देखत बंदे पद अरबिंदा महाराज घरों फिर कीरतपुर साहब तो क्योंकि घर हेठा है सीधी पदरी जमीन उत्ते है ते साईं बुढ़न शाह जी पहाड़ी दे उत्ते रहिंदे
सतगुरु जी सिखां दे समेत, बाबा बिधी चंद जी दे समेत साईं बुढ़न शाह जी दे कोल गए। ते जदों साईं बुढ़न शाह जी ने देखिया भी महाराज आ गए हन, ते साईं बुढ़न शाह उठ के महाराज नूं मत्था टेकिया। हां जी, धन धन तुमको सुख कंदा, हाथ जोड़ के कहिंदे महाराज सतगुरु जी तुही सुखां दे मूल हो। मूल कहिंदे जड़ नूं, जड़ होवेगी तां रुख होवेगा ना। महाराज सतगुरु जी आप दी सुखां दी जड़ हो। महाराज तुहाडे तों तां सारे सुख प्राप्त हुंदे आ, ते महाराज आप जी धन हो, आप जी धन हो। संगत जी जदों साईं बुढ़न शाह जी महाराज की सिफत करते हैं ना, गुरु हरगोबिंद साहब के सामने आते हैं, तो साईं बुढ़न शाह के नेत्र आपे ही छलक जाते हैं, क्योंकि बंदगी भी तो बड़े विरियां की हो गई है ना, कई सौ साल की बंदगी है। हाँ, अंत समय मुझ दर्शन दीना, महाराज मेरे ते बड़ी कृपा की। महाराज अंतम समय मैनू आप आके दर्शन बख्श रहे हो। हां जी, करियो कृतार्थ संकट हीना, महाराज आप जी दे दर्शन पा के मैं कृतार्थ हो गया, कृत कृत हो गया, भाव आनंद विच हो गया। सतगुरु आप जी दे ते दर्शन करके सारे संकट ही दूर हो गए हैं। साध संगत जी उन्हों कादा जमा दा डर, जिन्हें शरीर त्यागना है ते तोरण गुरु हरगोबिंद साहब आप आए होण जी। देहो सजणिया सीसड़ियां जो होवै साहिब सिओ मेल, ते साहिब सामने ही आके बैठ जावे, मालक सामने ही आके बह जावे, ते फिर उन्हों कादा जमा दा डर होया। कहिंदे साईं बुढ़न शाह जी महाराज आप जी दे दर्शन करके मेरे संकट ही दूर हो गए हन, सब रुकावटां बिघन मुश्किलां दूर हो गईयां हन। सुन कर सतगुर बाक उचारा, महाराज सामने बैठे गुरु हरगोबिंद साहब कहन लगे साई जी जीवन को चित चहजे तुम्हारा, जे आप जी होर समा भी जिउंदा रहना चाहो। हां जी, पिखो अपर कुछ जगत तमाशा, महाराज कहिंदे तुही रह सकदे आ, साध संगत चेता रखियो गुरु हरगोबिंद साहब चाहुण ना ते सदा वास्ते भी किसी नूं शरीर विच रखना चाहुण ते रख सकदे आ। लखां करोड़ां साल बंदे दी उम्र कर सकदे आ। महाराज गुरु हरगोबिंद साहब सच्चे पातशाह कहण लगे साईं जी तुसीं होर भी समां जिउणा चाहो ना ते जिउ सकदे आ। ते पिख हो अपर कुछ जगत तमाशा, संसार दा तमाशा होर वेख लो। आखो वाहेगुरु वाहेगुरु। गुरु हरगोबिंद साहब साई बुढ़न शाह जी नूं कह रहे भी संसार दा तमाशा वेख लो। ते संगत जी ये सच है, संसार विच जो भी हो रहा ना तमाशा ही हो रहा है। पहलां पहलां नहीं इस गल दी समझ आउंदी, पहलां पहलां नहीं समझ आउंदी, इह बाद च ही पता लगदा है भी इह तमाशा ही है। जिवें फिल्म चलदी है ते फिल्म विच कोई कोई मर जांदा है, कोई साध संगत दी जम पैंदा है, कोई किसे दा विआह हो जांदा है, कोई किते पहुंच जांदा है, पर उह सच ते नहीं ना आउंदी है। इह जो भी वरत रिहा ना साडे सामने इह तमाशा ही है। पर चेता रखियो कई मनुख तमाशे विच भी वधिया काम करदे आ। कईआं नूं फिल्म विच वधिया रोल मिलिया हुंदा ते कईआं नूं बड़ा बुरा मिलिया हुंदा। आप जी सतगुरु जी दे दर्शन कर रहे हो, गुरसिख हरिमंदर साहब दे दर्शन करदे आ। इह संसार रूपी तमाशे दे विच ना साध संगत जी वधिया रोल कर रहे आ। धन गुरु गोबिंद सिंह साहब आप कृपा कर दे, मैं हूं परम पुरख को दासा, देखन आयो जगत तमाशा। कोई एवें ही काम करी जावे ना ते आपां पंजाबी कहने तू की तमाशा लाया है, तमाशा हो गया ना।
महाराज कहिंदे जे तमाशा वेखना है ते होर वेख लो, जदों बंदा बाणी नाल जुड़दा है ना साध संगत जी फिर ही उहनूं तमाशा प्रतीत हुंदा है। कल एक बाणी पढ़न वाला गुरसिख मैनूं मिलिया ते उहदा पहला किसे बीबी नाल रिश्ता होया, उहदा विआह होना सी उहदे नाल, बाद विच उह रिश्ता टुट गया। कहिंदा ज्ञानी जी उहदे तों बाद मैं बाणी पढ़न लग पिया, कहिंदा हुण मैनूं कोई कह ले ना वी रिश्ता करना है ते चल आ वेखा विखाई करिए, कहिंदा हुण भरम ही लगदा है सारा, हुण तमाशा लगदा है वी दो वारी पहला टुटिया। ये बाणी कृपा करती है, अवस्था बनती है। महाराज कहिंदे गुरु हरगोबिंद साहिब साईं जी कुछ समा होर जिउणा है ते जी लो ते तमाशा वेख लवो, करहो आपनी पूरन आसा। जे तुहाडी ये आस है ते ये भी पूरी कर देने हैं। जे लम्मा समा जगत विच होर रहना है, हां जी, हाथ जोर तब सकल सुनाई, आखो वाहेगुरु वाहेगुरु, हाथ जोड़िए कहो धन गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज, धन श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज। हाथ जोड़ ले साई बुढ़न शाह जी ने, ते हाथ जोड़ के बेनती करन लगे, बरख पांच सै बैस बिताई। महाराज 500 साल उम्र अगे ही हो गई है, बंदा ना जी जी के भी रज जांदा, जे कई जी के नहीं रजदे कई रज जांदे, नाम जपन वाले जी के रज जांदे है। कहिंदे महाराज 500 साल उम्र अगे हो गई है, हां जी, ऐसो समा ना प्राप्त फेरी। ते महाराज एहो जिहा समा फिर नहीं मिलना, किहो जिहा भय दृष्ट गोचर तुम मेरी, कि मैं शरीर त्यागना ते सामने गुरु हरगोबिंद साहिब आप जी बैठे हो, एहो जिहा समा मुड़ थोड़ी आना है। आखो वाहेगुरु। संगत जी ये सच है, जदों कदर होवे पछाण होवे फिर बंदा कदर करदा है। तुसी गुरु ग्रंथ साहिब दी हाजरी च बैठे हो, कन्नां दे नाल कथा दा अमृत छक रहे हो, यह समा किते बार बार हथ आउणा है, यह नहीं आउणा। कहिंदे महाराज मैं शरीर त्यागना है, आप जी सामने बैठे हो, सतगुरु जी इहो जिहा समा फिर थोड़ी हथ आउणा है। महा तापसी जोगी कने साईं बुढ़न शाह जी क्यों है, भावे मुसलमान ने पर उन्हां नूं हिंदू मत दा भी सारा पता है। बड़े बड़े तपीशर महाराज, बड़े बड़े जोगी, हजारां हजारां साल उमरां वधा के तप करन वाले भी हैगे ने। हां जी, तज सुख जग बैरागी बने, जिन्हां दुनिया दे सारे सुख छड्ड दित्ते, ਘਰਾਂ ਦੇ ਸੁੱਖ ਛੱਡਤੇ, ਵਧੀਆ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਸੁੱਖ ਛੱਡੇ, ਤੇ ਉਹ ਬੈਰਾਗੀ ਬਣ ਗਏ ਆ, ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਬੈਰਾਗ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਪਰਾਮ ਬਿਰਤੀ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲਈ। ਅੰਤ ਸਮੇਂ ਮੈਂ ਦਰਸ ਤੁਮਾਰਾ, ਚਾਹਤ ਨੈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਤਿਸ ਬਾਰਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਉਹ ਵੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਨੂੰ ਸਰੀਰ ਤਿਆਗੀਏ ਈਸ਼ਵਰ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਖੁਦਾ ਦੇ ਸਾਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ। ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਤੁਮ ਨਿਕਟ ਭਾਗ ਵੱਡ ਮੇਰੇ, ਤੇ ਮਹਾਰਾਜ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਾਗ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਸਰੀਰ ਤਿਆਗਣਾ ਤੇ ਆਪ ਜੀ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਚੰਗੇ ਭਾਗ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਮ ਕਹਿ ਬੰਧਨ ਕਰ ਤਿਸ ਬੇਰੇ, ਇਹ ਕਿਹਾ ਕਹਿ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਪਿਆਰਿਓ ਸਾਈਂ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ। ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਓ 500 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਉਹ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਰੀਰ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿੰਨਾ ਕਮਾਈ ਵਾਲਾ ਸਰੀਰ ਹੋਏਗਾ। ਸਫਲ ਦੇਹ ਨਾਨਕ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਲਏ, ਸਰੀਰ ਤਾਂ ਸਫਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕੀਤੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ।
अवनी तल मैं पोडन कीन ते महाराज जी दे सामने लम्मे पै गए ते नेत्र गुरु साहब वाल रखे गुरु हरगोबिंद साहब वाल जी सतगुरु जी दे दर्शन करते हुए पौतक तन तत शिन तज दीन 500 सालां दे साईं बुढ़न शाह जी ने बहुत सहजे ही सत्संग जी शरीर त्याग दिता जी। चेता रखियो मरण दी पीड़ा बहुत ज्यादा भैड़ी है, मरना सौखा नहीं जे पिया। कई आत्म हत्या करते हैं, तड़प तड़प के मरते हैं, मरना सौखा नहीं है। कंडियाला छापा मुख चो पा के गुदा स्थान राही खिच के बाहर कर दियो, जिन्नी दर्द हुंदी उन्नी दर्द हुंदी जदों आत्मा शरीर छड्डदी है। पर बाणी पढ़न वालियां नाल इस तरह नहीं हुंदा, नाम जपन वालियां नाल इस तरह नहीं हुंदा, वो सहजे ही शरीर त्याग देंदे हन। इहनू कहिंदे अपना जिंदगी भी सवारनी, जमना भी सवार लिया ते मरना भी सवार लिया। रागी सिंह हुणे शब्द पढ़ रहे सी, मैं अंदर बैठा सुन रहा सां, हुक्मे जम्मण हुक्मे मरणा ये पंक्ति दा कीर्तन कर रहे सन। जम्मणा भी हुक्म विच है ते मरणा भी हुक्म विच है, पर जन्म दी भी पीड़ है ते मरण दी भी पीड़ है। इस पीड़ तो ओह बचदा जिहड़ा नाम जपदा है। बड़े सहजे दे 500 सालां दे बजुर्ग साई पुटन शाह ने गुरु हरगोबिंद साहब जी दे दर्शन करदिया करदिया शरीर त्याग दिता। एहो जी मौत रब सब नू देवे। कई बारी कथा च जदों एहो जी गल करिए ना ते कई फिर कह देंदे आ वी एहो जी गल तू क्यों करदा है। साध संगत जी जे चंगा जीवन मंगदे आ ना ते मरना भी चंगा मंगिया करिए। रुलण नालों खपण नालों ते चंगा सचे पातशाह महाराज जी दी सेवा विच रह के शरीर छुट जावे। हां जी जिम गज फूल माल को डारे, कहिंदे जिवें हाथी दी सुंड विच फुलां दी माला हुंदी तो चुप करके सहजे जे दूजी थां उत्ते रख दिंदा है। बिन संकट तिम तजियो सुखारे, बिना किसे संकट तो बिना किसे पीड़ तो बिना किसे दुख तकलीफ तो बड़े सहजे जे साई बुढ़न शाह जी ने शरीर त्याग दिता। सतगुर विखै लीन होए गयो, ते फिर लीन किथे होए, साई बुढ़न शाह जी गुरु हरगोबिंद साहब जी दे विच ही लीन हो गए जी। यह नहीं भी वह मुसलमान ने तो कहे वक्री थां ते गए होणगे, महाराज दे सिख ने, गुरु नानक साहब जी दे वेले दे सिख ने। बाबा बुढ़ा साहब जी भी गुरु नानक साहब जी के समय तो सन, ते साई बुढ़न शाह जी भी गुरु नानक साहब जी के वेले के सिख ने। गुरु हरगोबिंद साहब जी दे विच लीन हो गए। पुन बाबक ते पहुंचत पयो, साध संगत जी भाई बाबक बाबी जी उत्थे पहुंचे। आसा वार गायबो कीन, साई बुढ़न शाह जी का शरीर पिया है, महाराज ने अपने हथी ओरे उत्ते बस्तर पाया जी। बाबक रबाबी नू सद्या, भाई बाबक रबाबी जी आए। गुरु हरगोबिंद साहब कहिंदे बाबक इत्थे ही बह के कीर्तन करो, अज आसा दी वार दा कीर्तन इत्थे ही करो। ते संगत जी भाई बाबक रबाबी ने महाराज दे हजूरी दे विच साई बुढ़न शाह जी दे शरीर दे लागे ही आसा जी दी वार दा संपूर्ण कीर्तन कीता। पार ब्रह्म सिफती सुख चीन, पार ब्रह्म दियां सिफतां कीतियां। नाले साईं बुढ़न शाह जी खुदा दे प्यारे ने ते रब दे प्यारियां दियां सिफतां वाला कीर्तन कीता। भई प्रभात कबर खनवाए, अमृत वेले साईं बुढ़न शाह जी ने शरीर त्यागिया। ते अमृत वेले ते सचखंड दे दरवाजे सीधे ही खुले हुंदे आ, ते गुरमुखां वास्ते तां हर समय ही खुले आ।
ਭਈ ਪ੍ਰਭਾਤ ਕਬਰ ਖਨਵਾਏ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸੋਚ ਬੜੀ ਵਿਸ਼ਾਲ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਸੋਚ ਬਹੁਤ ਵਿਸ਼ਾਲ ਹੈ, ਤੰਗ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤੇ ਸੰਸਕਾਰ ਵੀ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਸੀ, ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਰਕ ਪਰਿਵਾਰ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਲਾਇਆ, ਭਾਈ ਪਿਆਰਿਓ ਕਬਰ ਪੁੱਟੋ, ਟੋਇਆ ਕਰੋ। ਆਪ ਕਬਰ ਖੁਦਵਾਈ, ਆਛੀ ਬਿਦ ਤਿਸ ਕੋ ਦਫਨਾਏ। ਆਪ ਨਾਲ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਸਾਈਂ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਦਫਨ ਕੀਤਾ। ਵਿਧੀਆ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਥ, ਬਾਬਾ ਬਿਧੀ ਚੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨਾਲ ਨੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਨਾਲ ਹਨ। ਸਭ ਹਨ ਸੰਗ ਲਈ ਤਬ ਨਾਥ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਆਪ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਕਬਰ ਖੁਦਵਾਈ ਤੇ ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਫਨਾਇਆ। ਤੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਗੁਰਸਿੱਖ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਕੇ ਆਏਗਾ ਤੇ ਇਹ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਵੀ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਸਿੱਖ ਹੋ ਕੇ ਕਿਉਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਸਾਈਂ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਅੱਜ ਸਰੀਰ ਦਫਨ ਹੋਇਆ ਪਿਆ ਉਹ ਕਬਰ ਬਾਬਾ ਬਿਧੀ ਚੰਦ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਖੋਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਗੁਰਦਿੱਤਾ ਜੀ ਨੇ ਖੋਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵਿੱਚ ਆਪ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਰਾਜਮਾਨ ਕਰਾਇਆ ਹੈ। ਦਾਸ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਦੀ ਸੋਚ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਸਿੱਖ ਕਬਰ ਦਾ ਪੁਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਜਾਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ, ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਜਾਣ ਕੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਹੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ। ਕਿਤੇ ਇਹ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਰੂਪ ਸਮਝ ਕੇ ਹੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਲਓ, ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਸਾਈਂ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ, ਉਹ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਕੀਰਤ ਪੂਰਨ ਕੀਤ ਕੋ ਆਏ। ਸਾਰੀ ਕਿਰਿਆ ਕਰਾ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਸ੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਏ। ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰਨ ਬਾਕ ਸੁਣਾਏ। ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਬੜੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੇ ਬਚਨ ਕੀਤੇ, ਸਾਈਂ ਬੁੱਢਣ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਬਚਨ ਕੀਤੇ। ਬਸ ਕਰ ਬਹੁਤੇ ਦਿਵਸ ਗੁਜ਼ਾਰੇ, ਸਿੱਖ ਹਜ਼ਾਰੋ ਜਗ ਨਿਸਤਾਰੇ। ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਈ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਦੇ ਸਫਲੇ ਕੀਤੇ। ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ। ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਫਿਰ ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹਾਂਜੀ, ਧੀਰ ਮਲ ਰਹਿ ਪੁਰ ਕਰਤਾਰਾ। ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਉਧਰੋਂ ਦੂਜੀ ਕਥਾ ਵੀ ਸੁਣ ਲਓ। ਮਹਾਰਾਜ ਤਾਂ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਹਨ, ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿ ਗਏ ਬਾਬਾ ਧੀਰ ਮਲ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਸਭ ਗੁਰ ਕੋ ਸੋ ਸਮਾਜ ਸੰਭਾਰ। ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਾਜੋ ਸਮਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਾਬਾ ਧੀਰ ਮਲ ਜੀ ਨੇ ਸਾਂਭ ਲਈ, ਵੀ ਮੈਂ ਵੀ ਗੁਰੂ ਵੰਸ਼ ਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆ। ਡਰ ਧਰ ਤੁਰਕੇਸ਼ਵਰ ਕੋ ਮਨ ਮੈਂ। ਪਰ ਸ਼ਾਹਜਹਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਹੈ ਬਾਬਾ ਧੀਰ ਮਲ ਜੀ, ਸ਼ਾਹਜਹਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦੇ ਹਨ। ਪਾਤੀ ਲਿਖਤ ਪਇਓ ਤਿਸ ਛਿਨ ਮੈਂ। ਤੇ ਡਰ ਮੰਨ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਹਮ ਹਮੇਸ਼ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨੁਸਾਰੀ। ਕਿ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਗਿਆ ਵਿੱਚ ਹਾਂ। ਜਥਾ ਅਪਰ ਖਲਕਤ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਜਿਵੇਂ ਬਾਕੀ ਦੇਸ਼ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਦਾ ਉਵੇਂ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਾਂਗਾ। ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬਾਬੇ ਧੀਰ ਮਲ ਨੂੰ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਕਿਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਾ ਹਮਲਾ ਹੋ ਜੇ, ਕਿਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਨਾ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣ। ਹਾਂਜੀ, ਪਠਿਓ ਦੂਤ ਲਵ ਪੁਰ ਕੋ ਧਾਉ। ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਤ ਭੇਜਿਆ ਵੀ ਜਾ ਭਾਈ ਲਾਹੌਰ ਜਾ। ਆਗੈ ਸਕਲ ਸ਼ਾਉ ਸੁਣ ਪਾਇਓ। ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਗੱਲ ਜਾ ਕੇ ਸਾਰੀ ਦੱਸ। ਜੇ ਕਾਤੁਰ ਪਾਜੀ ਤਰ ਤਰਾਸ,
कहियो जाए काली खां नास। उधर साध संगत जी बादशाह नूं पता लगा जेड़े मेरे कोल लखां दे सरोपे लैके गए सीगे वह सारे ही मर गए हैं। जंग विच मैं फिर हार गया हां। बादशाह नूं इस गल दा पता लगा कुतबा पैंद खान असमान। कुतब खां भी मर गया, पैंदे खां भी मर गया, असमान खां भी मर गया। अनवर सहत चमू सब खान। ते काले खां भी मर गया, ते अनवर खां भी मर गया। बादशाह नूं ए सारियां गल्लां दा पता लगा। सुनत शाह दहलियो बिस्मायो। सुन के बादशाह दा हिरदा डर गया जी। आखो बादशाह डर गया, एडी वड्डी ताकत, मेरे वड्डे वड्डे जोधे खेनती खत्म कर देंदे। सुनत शाहे दहलियो बिस्मायो, उहदा हिरदा जिहड़ा है उह हिल गया। बादशाह हैरान हो गया, मुल्क दे बादशाह नूं चिंता पै गई जी। उह तां कहिंदा सी फकीरां दा घर है, पर वेख लो देश दा राजा फकीरां दे घर तों डरन लग पिया जी। हां खां वजीर के संग बखानेओ। वजीर खां ते गुरु साहिब दा अगे शरधालू है, सुखमणि साहिब दा उह नितनेमी है। वजीर खां नूं बादशाह शाहजहां कहण लगा। होत अचंबा मम उर माही। कहिंदा वजीर खां मैं बहुत हैरान हो गया। हांजी कारज सरियो ना कुछ दल पाही। दल कोलों कुछ भी कम नहीं सरिया। गुरु साहिब ते परिवार दा जी सारे चढ़दी कला विच ने, दल कोलों कुछ भी कम ना बनिया। इन्नी फौज भेजी, सब तों वध फौज भेजी। कुछक ऊन एक लक्ष पठाए। लगभग एक लख फौज भेजी है कहिंदा मैं। हांजी सो गुर रण कर छित सुपताए। ते गुरु जी ने रण खेतर विच सारे ही सवां दिते है, सारे ही मार दिते है। दल को बल को कर हंकार, गए जंग को पाए सहार। फौज दा मान पा के मेरे जोधे सूरमे जंग करन वास्ते गए सन। सुन कर खां वजीर तब बोला। ए की बन गया, एक बारी बंदा हिल जांदा है, एक बार हार, दो बार हार, तीन बार हार, चौथी बारी फिर हार गया शाहजहां। वजीर खां ने वेख्या भी हुण समां है, अज मैं इहदे अंदर महाराज जी दे प्रथाए शरदा भर दिया। वजीर खां ने फिर गल कीती, हजरत जीरा वर चित डोला। कहिंदा हजरत जी तुहाडा चित हुण डोल गया है। आखो वाहिगुरु, ते मेरा चित ही नहीं डोलिया शाहजहां नूं, ते उह लगदा सी वी सिंघासन वी डोल गया मेरा। हांजी हुते शाह जिम बड़े तुम्हारे। पर कहन लगे तुही आप विचारो ना भी तुहाडे तो वड्डे भी तो पहला होए है, राजे बादशाह होए ही है। सेवत गुर पग सिजदा धारे। ओ महाराज दे चरणां नूं सेवदे रहे, सिजदे करदे रहे उत्थे जाके। कर प्रसन्न वर सब ने पाए। महाराज नूं खुश कीता उहनां ने, ते सगों खुश कर करके वर प्राप्त कीते है। सकल समाज ले मन पाए। आ जेड़ा साजो समान है ए गुरु साहिब दे वरां करके ही है। बंदगी वाला चाहे ना होवे बंदगी वाला, ओदा वारी बड़ा फली भूत हुंदा है। ते जिन्हां नूं डायरेक्ट गुरु नानक साहिब ने वर दिते है उन्हां दे उत्ते क्यों नहीं असर होएगा। सारा साजो समान उह कहिंदे महाराज दे वरां करके ही है। भट्ट जी लिखदे है एक मन पुरख त्याए वर दाता। गुरु नानक साहब वरां दे दाते ने, जिन्ने मर्जी वर लई चलो सेवा करके। हांजी श्री नानक संग बाबर मिला। ओ कहिंदे वेखो तुहाडे वड्डे बाबर होए, बाबर होया वड्डा वडेरा, ते उहने मैं सुणिया कहिंदे भी उहने धन गुरु नानक साहब जी नाल मेल कीता। ਕੀਤਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਵੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਪੁੱਠੇ ਸਮੇਂ ਹੀ ਸੀ। ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਰ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਉਹਦਾ ਸਮਾਂ ਵਧੀਆ ਹੋ ਗਿਆ।
महाराज नूं तां उहने कैद च ही पाया सी सच्चे पातशाह गुरु नानक साहिब जी नूं, पर जदों पता लगा भी चक्कियां आपे ही घूमी जांदियां ते बाबर आके चरणां ते ढह पिया सी। महाराज ने कहा सी बाबर तेनूं राज भाग दिता पर चेता रखी जे तू दुनिया ते अन्याय करेगा ते सिर दे के भी राज भाग लैणा पिया ते लै लवांगे। राज तेज बर लीन सुहेला ते वजीर खां शाहजहां नूं कहण लगा, शाहजहां आपदे तख्त ते बैठा है, वजीर खां लागे कुर्सी ते बैठा है, वह कहिंदा भी जिन्ना राज भाग सुहेला बनिया ये सब गुरु साहब दे वर करके ही है। शाह माऊ जबे निकासा पहुंचियो श्री अंगद के पासा। ते जदो वड़े वडेरे तुहाडे ही बादशाह होया ना हिमायू बादशाह, ते उनू दिल्ली विचों कढ दिता सी, ते हिमायू बादशाह फिर गुरु अंगद साहब जी दे कोल गया सी। तिन के बरले कर पातशाही, ते गुरु अंगद देव जी ने फिर वर दिता पातशाही दा। करियो राज बड़ अवनी माही, ते महाराज दा बचन पूरा होया, शेर शाह सूरी हारिया, हिमायू बादशाह जितया, ते उन्हें फिर हिंदुस्तान ते राज कीता। सुमत वंत बड़ अकबर पए, श्री गुर अमर आराधन किए। ते तुहाडे वड्डे वडेरे होए है ना अकबर बादशाह, ते ओ भी गोइंदवाल साहब दी धरती ते गुरु अंगद गुरु अमरदास साहब जी दे चरणा विच सिजदा करदे रहे जाके। उन्हां भी तां बख्शिशां उत्थों ही प्राप्त कीतियां ना, कोई बंदा चाहीदा चेते कराउण वाला, आखो वाहिगुरु वाहिगुरु, क्योंकि ये बंदे दा सुभाअ हैगा साध संगत जी, बंदा छेती भुल जांदा छेती भुल जांदा, किसी दे कीते होए उपकारां नूं तां छिन लाउंदा भुलाउण लग्गिआ नहीं, उपकारां नूं चेते रख के ते फिर भी सत्कार करे, भावें जो मर्जी होवे फिर भी सत्कार करे, कोई चेता कराउंदा ही रहना चाहीदा, बंदा भुल जांदा। इसे करके महाराज कहिंदे ना बाणी पढ़िया करो, बाणी चेते कराउंदी, सौ क्यों बिसरै जिन सब कुछ दिया। बंदिया रब नूं क्यों भुलाई बैठा, जिस रब ने तेनूं सारा कुछ दिता। एक एक गल चेता कराउंदे आ शाहजहां नूं वजीर खां, मिल कर भेट परगणा कीण, कहिंदे शाहजहां जी तुहानूं चेता है असीं सुणिआ गुरु अमरदास साहिब जी नूं बादशाह अकबर मिल के भेटा करके धरती भेटा वजों दे के आया सीगा। तिन प्रसन्नता ते सुख लीन, ते महाराज प्रसन्नता धारण कीती सी ते प्रसन्नता नाल सुख मिलिया। अकबर दी बहुती अदोगति नहीं सी होई साध संगत जी, क्योंकि महाराज दी खुशी सी उरे ते, बंदगी करन वाले दी खुशी असर रखदी है। पुन श्री अर्जन हर गोविंद, फिर गुरु अर्जन देव जी ते गुरु हरगोबिंद जी दे नाल मिलियो पदर तुव द्वै कर बंद, मिलियो पदर तुव द्वै कर बंद, पदर कहिंदे जे फादर नूं पिता नूं, वजीर खां शाहजहां नूं कहिंदा भी तुहाडा पिता गुरु हरगोबिंद साहिब दा सत्कार करदा रहा। जहांगीर हरिमंदर साहिब आया, कथा हो चुकी है वो, जदों हरिमंदर साहिब आया बाबा बुढ़ा जी ताबिया बैठे सी, सत्ते बलवंड होना कीर्तन कीता, गुरु हरगोबिंद साहब संगत विच बैठे सन, ते जहांगीर भी आके बैठा, ते जहांगीर दा मन बड़ा खुश होया, कहिंदा महाराज मेरे को पैसे लै लो ते हरिमंदर साहब होर वधिया बनाओ। महाराज कहिंदे सी बादशाह तू पैसे अपने कोल रख, साडे सिख सोने दा बना देणगे। ਉਹ ਬਚਨ ਸੱਚਾ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਉਹ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵਡੇਰੇ ਤੇ ਮੰਨਦੇ ਰਹੇ, ਸਿੱਜਦੇ ਕਰਦੇ ਰਹੇ, ਸਾੜ ਸਤੀ ਆਦਿਕ ਦੁੱਖ ਭਾਰੇ, ਗੁਰ ਪ੍ਰਸੰਨ ਕਰ ਸਕਲ ਨਿਵਾਰੇ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਤੇ ਸਾੜ ਸਤੀ ਆਈ ਸੀਗੀ, ਉਹੀ ਉਹ ਗਵਾਲੀਅਰ ਵਾਲਾ ਕਿੱਸਾ ਸਾਰਾ, ਕਥਾ ਗਵਾਲੀਅਰ ਵਾਲੀ, ਸਾੜ ਸਤੀ ਆਈ ਸੀ
ते उदो भी ते महाराज नु खुश करके साड़ सते दूर ही कराई सी ना उन्होंने। जब की तुम पातशाहित पाई, पर जदों दा तुसी तख्त संभालिया जरों दी पातशाही तुसी कर रहे हो, अनेक बार ही रार मचाई, तुसी जिन्नी बारी कीती लड़ाई कीती है, आख वाहे गुरु वाहे गुरु, तुसा लड़ाई कीती है, तुसी जंग ही कीती है महाराज नाल, बहु नुकसान तुम्हारा भयो, ते होया की है नुकसान ही होया। फौज की गिनती करो, 7,000 एक बारी, 15,000 एक बारी, 35,000 एक बारी, 1,00,000 एक बारी, किन्ना नुकसान कराया जी इन्हें। हाँ लखों लश्कर तह खप गयो, लखां दा लश्कर तुहाडा खप गया कहिंदे, तुसीं जदों दे तख्त ते बैठे आप दी जंग ही कर रहे हो तुसीं उन्हां नाल। मैं बहु बार अर्ज कर रही हो, ते मैं तुहानू बड़ी बारी अर्ज कीती है, बेनती कीती है, भेद ना कछु आपने लहियो, पर तुसी भेद नहीं जानिया, तुसा हर बार जंग ही मचाई है महाराज नाल। अपर नरन सम जानत उर मैं, ते अज वजीर खां सिद्धियां ही गल्लां करदा, वो कहिंदा तुसी गुरु हरगोबिंद साहिब नूं आम मनुखां वांगू वेखदे हो, आखो वाहिगुरु वाहिगुरु, जिवें कोई आम मनुख हुंदे तुसी महाराज नूं ओवें वेखदे हो। लखों हतै जो एक बचन में, महाराज चाहुण ना लखां मनुख एक बचन करन नाल ही खत्म कर देण दी, आखो श्री वाहिगुरु। उहनां नूं तां जंग करन दी वी लोड़ नहीं हैगी बादशाह, ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰਨ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਫੌਜਾਂ ਵੈਸੇ ਮਾਰ ਦੇਣ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਫੁਰਨਾ ਹੀ ਬੜਾ ਹੈ। ਜਿਨ ਸੋ ਕਰ ਜੋਰੀ ਬਨ ਆਵੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਜੋੜਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅੱਗੇ ਸਾਰੇ ਹੱਥ ਜੋੜੋ, ਆਖੋ ਸਾਰੇ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਜਿਨ ਸੋ ਕਰ ਜੋਰੇ ਬਣੇ ਆਵੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਹੀ ਜੋੜਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ, ਤਿੰਨ ਸੋ ਜੰਗ ਕਹਾ ਮਨ ਭਾਵੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਮੁਗਲਸ ਖਾਂ ਪੁਨ ਅਬਦੁਲ ਖਾਨ, ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਗਲਸ ਖਾਂ ਤੁਸਾਂ ਭੇਜਿਆ, ਫਿਰ ਅਬਦੁਲ ਖਾਨ ਤੁਸਾਂ ਭੇਜਿਆ, ਲਲਾ ਸੋ ਕੰਬਰ ਸੈਨ ਮਹਾਨ, ਫਿਰ ਲਲਾ ਬੇਗ ਭੇਜਿਆ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਬਰ ਬੇਗ ਭੇਜਿਆ, ਬੜੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਭੇਜੀਆਂ, ਬਨ ਪੈਂਦਾ ਅਬ ਨਿਮਕ ਹਰਾਮੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਨਮਕ ਹਰਾਮੀ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੁਮਰੋ ਲਸ਼ਕਰ ਕਰ ਅਨੁਗਾਮੀ, ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲਸ਼ਕਰ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਹੀ ਫੌਜ ਨਾਲ ਲੈ ਗਿਆ। ਹਾਂਜੀ, ਮਰੇ ਉਹ ਜਾਏ ਕੁਛ ਸਰੀ ਨਾ ਕਰ, ਆਪ ਵੀ ਮਰ ਗਿਆ ਤੇ ਫੌਜ ਵੀ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤੀ ਸਾਰੀ, ਕੰਮ ਫਿਰ ਨਾ ਬਣਿਆ। ਵੇਖੋ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਸੱਚਖੰਡ ਨੂੰ ਗਿਆ, ਪਰ ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਦੇ ਬੇਮੁਖ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਬਣਿਆ, ਉਸ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਫੌਜ ਮਰ ਗਈ ਜੀ, ਕਿੰਨੀ ਫੌਜ ਮਰੀ। ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਹੀ ਬਣਿਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਪੈਂਦੇ ਖਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸੇਵਾ ਹੀ ਲੈ ਲਈ ਹੋਵੇ, ਆਖੋ ਉਹਨੂੰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸੱਚਖੰਡ ਤੋਰ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ, ਜੇ ਗੁਰ ਸੰਗ ਲੜੈ ਜਗ ਸਾਰਾ, ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਸੁਣ ਲਓ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, 1.5-2 ਲੱਖ ਫੌਜ ਆਪਾਂ ਮਰਵਾਈ ਹੈ, ਪਰ ਜੇ ਸਾਰਾ ਜੱਗ ਵੀ ਲੜੇ ਨਾ, ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਇਕੱਠਾ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਆਖੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤਉ ਨਾ ਜੀਤ ਸਕੈ ਮਰ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਮਰ ਜੇਗਾ ਪਰ ਜਿੱਤ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਕੇਗਾ, ਜਿੱਤ ਨਹੀਂ ਸਕੇਗਾ। ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਲੜਨ ਦਾ ਫੁਰਨਾ ਬਣਾਵੇ, ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਲੜ ਜਾਏਗਾ, ਹਾਰੇਗਾ, ਮਰ ਜਾਏਗਾ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਾਂ ਵੀ ਜਿੱਤ ਹੀ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਕਹਾਂ ਬਾਤ ਤੁਮ ਲਸ਼ਕਰ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਫੌਜ ਹੀ ਬੜੀ ਥੋੜੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਸ਼ਕਰ ਦੀ ਕਿੱਥੋਂ ਕੁ ਤੱਕ ਗੱਲ ਹੈ।
इत्यादिक जब करते बाती जदों इस तरीके नाल बचन कीते ना गल्लां कीतियां तबलो तीर मल की पाती ओना चिर नूं तीर मल दी चिट्ठी आ गई। हुण वेखो ना वजीर खां तां शांत कर रहा बादशाह नूं पर धीर मल दी चिट्ठी ने गुस्से च अग पाउणी सीगी वाहिगुरू घिओ पाउणा सीगा। हांजी दई दूत ने आगै धर के वजीर दूत ने ओ चिट्ठी वजीर खां दे अगे धर दित्ती वजीर खां पढ़ के सुणाउंदा सीगा। हांजी खां वजीर सगरी पाठ करके ते वजीर खां ने चिट्ठी खोल के पढ़ी ओनू दसिया गया गुरु हरगोबिंद साहब दे पोतरे बाबे गुरदित्ता जी दे पुत्र बाबे धीर मल दी चिट्ठी आई है। वजीर खां ने चिट्ठी पढ़ी बिस्मै भयो कहां इन कीन ते बाबे धीर मल ने चिट्ठी च की लिखिया भी बादशाह मैं तुहाडे अधीन हैगा मैं तुहाडे अधीन है ये गल माड़ी है। वजीर खां ने चिट्ठी पढ़ी तो उन्हें कहा भी ये बाबे धीर मल ने की लिखिया विच गुर पोतरा इम भयो अधीन गुरु साहब दा पोतरा मैं महाराज दियां सिफतां करने आ ते पोतरा ही बादशाह दी ईन मन्नी बैठा है। नहीं शाको बने सुनावन ये बादशाह नूं सुनाउणी नहीं चाहीदी चिट्ठी एरे नाल ते बादशाह दा रुख बदल जाएगा। सुन पुन करे ना जंग मचावन किते सुन के ते मुड़ जंग करन दा फुरना ही ना बना ले बादशाह भी पोतरा भेद देगा सारे। हां कहियो शासो खत्मे लिखे उधरों बादशाह कहिंदा है भी की लिखिया चिट्ठी च आखो वाहे गुरु की लिखिया चिट्ठी च ते हुण वजीर खां झूठ बोलेगा पर जुगती है ना ओदा फर्क है। वजीर खां ने कहना मरे ओ तो रंग दुते रण बिखे वजीर खां ने कहा जी महाराज दा पोतरा कह रहा है बस करो हुण तुहाडा दूजा घोड़ा जिहड़ा ओह भी मर गया है ओह भी मर गया। हांजी पौण भरे खलड़े ए श्वास इनके जीवन कहां विश्वास ते जीवन दा की भरोसा है ये तो हवा दे आस रही है इस करके हुण जंग करनी छड्ड दिओ। हुण वेखो ये जुगती है जे किते जुगती वरतिया वड्डा उपद्रव रुक जावे तां वरत लैणी चाहीदी है ते ये नहीं भी बाले ही सच पुत्र हो के भी मैं ते सच ही बोलना ते अगे पवाड़े पा दिओ गां पवाड़े पा दिओ वो सच बोले दा क्या फायदा है। सुनी सी ना गुरु रामदास जी की कथा गुरु रामदास जी ने कहा सी साच कहन मह भेद है सच किवें बोलना है इहदा भी फर्क हुंदा है नुकसान किसे दा हुंदा होवे ऐसा सच नहीं बोलना ते सदा झूठ ते भी टकनी चाढ़ी रखना भी कथा च आग्या मिल गई ते बोलो झूठ बाबे ने लसंस दे दिता है ये काम भी नहीं करना। हाँ इसते पीतम रोस निवारो इस करके बादशाह हुण तां महाराज दे पोतरे ने भी लिख के चिट्ठी भेजती हो सकदा गुरु साहब वल्लों ही होवे ते तुसी हुण रोस दूर कर दिओ निमर होए अब बंधन तारो ते हुण ना सनिमर हो जाओ महाराज अगे सतगुरु जी दे अगे ढह पवो ढह के नमस्कार करो जथा वडेरे मानत रहे ते जिवें तुहाडे वड्डे वडेरे गुरु घर नूं मनदे रहे है ना तथा आप को लायक अहे इसे तरह तुहानू भी महाराज दा आग्या विच रहना चाहीदा महाराज दी आग्या च रहना चाहीदा। हांजी किसी वस्त की कमी न तुमको तुहानू दसो किसे गल दी कमी किहो कोई वस्तु जिहड़ी ना होवे तुहाडे कोल बनहो सरल त्यागो गुर गम को बस सरल बन दो त्यागो हो गुर गम को गुरु साहब दा फिकर छड दियो भी ओ की करन दा है तुसी सरल हो जाओ किसे दे परथाए अपने हिरदे नूं जदों असी सरल करन दा जतन करदे आ अगला आपे ही सरल हो जांदा जी दिल नूं दिलां लई राह हुंदा है।
ਉਹ ਤਰੰਗਾਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰਲ ਹੋ ਜਾਵੋ, ਬਾਹਰ ਕੁਟਿਲਤਾ ਧਾਰੋ ਨਾਹੀਂ, ਤੇ ਹੁਣ ਨਾ ਕੁਟਿਲ ਨੀਤੀ ਨਾ ਧਾਰਨ ਕਰਿਓ ਵੀ ਉਤੋਂ ਉਤੋਂ ਪਿਆਰ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜੰਗ ਛੇੜੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਸੁਖ ਭੋਗੋ ਆਪਣੇ ਘਰ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਸੁਖ ਮਾਣੋ। ਹਾਂਜੀ, ਸੁਣ ਉਪਦੇਸ਼ ਸ਼ਾਹ ਮਨ ਫਿਰਿਓ। ਜਦੋਂ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਦੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਤੇ ਸ਼ਾਹਜਹਾਂ ਦਾ ਮਨ ਫਿਰ ਗਿਆ। ਨਿਸਕ੍ਰਿਤ ਲਖ ਪਛਤਾਵਨ ਕਰਿਓ, ਤੇ ਨਿਜ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਆਪਣੀ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਵੇਖ ਪਛਤਾਵੇ ਵੀ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵੱਡੇ ਵਡੇਰੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਹੈ। ਬਿਰਥਾ ਆਪਣੀ ਸੈਨ ਮਰਾਈ, ਐਵੇਂ ਹੀ ਮੈਂ ਗੱਲਾਂ ਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤੀ। ਬੰਦਾ ਉਦੋਂ ਗੱਲਾਂ ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਜਦੋਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਸਵਾਦ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਫੌਜ ਮਰਵਾ ਦਿੱਤੀ। ਜਿਸ ਤੇ ਕਾਰਜ ਸਰਿਓ ਨਾ ਰਾਈ, ਤੇ ਕੰਮ ਰਾਈ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੌ ਰਿਹਾ ਮੇਰਾ। ਹਾਂਜੀ, ਹੱਥ ਜੋਰ ਗੁਰ ਦਿਸ਼ਮੁਖ ਕਰਕੇ, ਤੇ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜੇ ਤੇ ਮੁੱਖ ਕੀਤਾ ਜੀ ਉਹਨੇ। ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਵੱਲ ਜੋੜੀਏ, ਮੁੱਖ ਕਰੀਏ ਸਾਰੇ, ਹੱਥ ਵੀ ਜੋੜੀਏ, ਆਖੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਸਿਜਦਾ ਕੀਨ ਤਰਨ ਸਿਰ ਧਰ ਕੇ, ਸਿਜਦਾ ਕੀਤਾ ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਿਰ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਨੇ ਜੀ। ਜੁਗਤੀ ਸੀ ਨਾ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਕੋ, ਉਹਨੇ ਝੁਕਾਤਾ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅਬ ਮੈਂ ਦਰੋਹ ਨਾ ਤੁਮ ਸੰਗ ਕਰਾਂ, ਉੱਥੇ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰੇ ਮਹਾਰਾਜ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਜਬ ਲਗ ਪ੍ਰਾਣ ਦੇਹ ਮੈਂ ਧਰੋਂ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਤੌਬਾ ਕੀਤੀ, ਤੌਬਾ ਕੀਤੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਚ ਸਵਾਸ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਪਾਛਲ ਬਾਤ ਛਿਮਾ ਸਭ ਕਰੀਏ, ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦਿਓ, ਮੋਹ ਪਰ ਨਹੀਂ ਕੋਪ ਕੋ ਧਰੀਏ, ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਧਾਰਨ ਕਰਿਓ। ਹਾਂਜੀ, ਖਾਂ ਵਜ਼ੀਰ ਪਾਤੀ ਲਿਖ ਦੀਨ, ਹਾਂਜੀ, ਤੀਰ ਮਲ ਭੇਜਨ ਕੀਨ, ਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਖਾਂ ਨੇ ਨਾ ਬਾਬੇ ਧੀਰ ਮਲ ਨੂੰ ਵੀ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੇ ਬਾਬੇ ਧੀਰ ਮਲ ਨੂੰ ਵੀ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੀ, ਗੁਰ ਕਰ ਸੋਨੇ ਸ਼ਾਹ ਵਿਗਾਰੇ, ਬਾਬੇ ਧੀਰ ਮਲ ਹੁਣ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਪ੍ਰਣ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਵਿਗੜੇਗਾ ਨਹੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਬੰਧਨ ਕਰੀ ਭਇਓ ਅਨੁਸਾਰ, ਉਹਨੇ ਤੇ ਬੰਧਨਾ ਕਰਤੀ ਹੈ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਤਾ, ਅਨੁਸਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ। ਲੇ ਕਰ ਹਲਕਾ ਰਾਟਿਗ ਆਇਓ, ਉਹ ਚਿੱਠੀ ਬਾਬੇ ਧੀਰ ਮਲ ਜੀ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੀ, ਪਠ ਕਰ ਧੀਰ ਮਲ ਹਰ ਖਾਇਓ, ਤੇ ਬਾਬਾ ਧੀਰ ਮਲ ਜੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਚੰਗਾ ਜੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਧਰੋ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਮੈਂ ਵੀ ਬਚਿਆ ਰਵਾਂਗਾ, ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਹਿੱਸਾ ਹੀ ਸਨ ਨਾ ਉਦੋਂ। ਹਾਂਜੀ, ਸ਼ਾਹ ਦਿਸ਼ਾ ਇਸ ਬਿਦ ਪੀ ਬਾਤੀ, ਹਾਂਜੀ, ਅਬ ਗੁਰ ਕਥਾ ਸੁਣੋ ਅਵਦਾਤੀ। ਸੋ ਸ਼ਾਹਜਹਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੀ ਗੱਲ ਬਣੀ, ਅਬ ਗੁਰ ਕਥਾ ਸੁਣੋ ਅਵਦਾਤੀ, ਫਲ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਉੱਤਮ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਥਾ ਹੈ, ਉੱਜਲ ਕਥਾ ਹੈ, ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਣ ਉਹ ਸੁਣੋ। ਕੀਰਤਪੁਰ ਕੋ ਅਧਿਕ ਵਸਾਇਓ, ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਖੂਬ ਵਸ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੱਖਾਂ ਲੋਕ ਸ੍ਰੀ ਕੀਰਤਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਸਿੱਖ ਸੰਤਨ ਕੋ ਆਨੰਦ ਉਪਾਇਓ, ਸਿੱਖ ਵੀ ਬੜੇ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਹਨ, ਸੰਤ ਰੱਬ ਦੇ ਭਗਤ ਪਿਆਰੇ ਸਾਰੇ ਬੜੇ ਆਨੰਦ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੋਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਕਥਾ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਸੁਣਾਂਗੇ। ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਕਹੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਗੱਜ ਕੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
सतगुरु जी कृपा करन, अपनी चरण शरण बख्शिश करन, अपने ते भरोसा बनवाउन, शरदा बनवाउन, भुलां दी माफी बख्शिश करनी। प्यार नाल गज के फतेह बुलाओ जी। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।